जब इस पेंटिंग को मैंने देखा तो आप तो क्या मैं भी हैरान हो गया था लास्ट तक देखने के बाद। इस पेंटिंग को जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी बनाऊंगा, क्योंकि ये बोर होके चला जाएगा मेरे वीडियो को छोड़कर। उससे पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। देखो मैंने कितनी अच्छी पेंटिंग बनाई है।